कोई याद है बचपन की स्ट्रीट क्रिकेट की? हम लोग साथ में पहले बहुत बचपन में भाई एक टाइम था 1992 साइड ना, तब हम खेलते थे इकट्ठा। आज मुनव्वर और एल्विश यादव को एक मैच के अंदर देखा जाता है और ये क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इनकी पास्ट में काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी रही है और एक मैच की वजह से इनको दोनों को इकट्ठे खेलते हुए देखा गया है। मुनव्वर ने काफ़ी अच्छी यहाँ पे बॉलिंग भी की है क्योंकि उन्होंने सचिन तेंदुलकर को आउट किया, क्योंकि ये एक मैच ISPL करके है कुछ, जहाँ पे सब सेलिब्रिटीज आके खेलते हैं, तो मैचेस कोई सीरियस नहीं होते हैं, बस ऐसे भी कोई आउट हो जाता है तो दैट्स नॉट बिग थिंग। लेकिन हाँ, इनको दोनों को साथ में देखा गया, वो भी एक मैच की वजह से। तो आपका क्या कहना है इसके बारे में मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में।